कोई भी बाधक कारण है उसको पहले छोड़ो। जैसे मान लीजिए सर्दी हो रही है तो आइसक्रीम पहले छोड़ दो, छोड़ दी, ये हो गया बाधक का अभाव। फिर साधक कारण का सद्भाव। अब जुकाम लगी हुई है तो आप अच्छी गरम कोई पानी ले लिया, गरम रोटी ले ली, गरम दाल ले ली, गरम उकाली पी ली, है ना, तो ये क्या हो गया साधक कारण। जो उसमें साधक हो रहा है ना, मतलब उसको सहायता कर रहा है।